we have reached the Bollywood Park. होती है लोकेशन पे शूटिंग होती है तो बहुत सी चीजें बहुत सी आवाजें डायलॉग बोलते बोलते उसमें भर जाती हैं हीरो हीरोइन के साथ साथ और भी डिस्टर्बेंस होती है तो उस आवाज को म्यूट करके स्टूडियो में लाया जाता है उस फिल्म को चलाया जाता है उसको देख के डबिंग की जाती है तो यहाँ डबिंग भी होती है प्री एंड पोस्ट प्रोडक्शन होता है बैकग्राउंड चेंज भी करके हम यानी दिखा सकते हैं कि शाहरुख खान लंदन में है अमेरिका में है कहीं भी है पहले क्या है कि हम ओरिजिनल पैलेस में जाना पड़ता था बारिश का इंतजार करना पड़ता था ए भगवान सुनो बारिश का तो बारिश भगवान ने कहा क्यों हमको फिल्म पूरी करनी है हमें बारिश का सीन डालना है भगवान ने कहा बेटा जुगाड़ करो जुगाड़ का मतलब हमें क्या है कि हम स्टूडियो में कहीं भी बैकग्राउंड चेंज करके बारिश दिखा सकते हैं या जैसे फुवारा लगा सकते हैं दिखा सकते हैं बारिश हो रही है तो यहाँ पर वो जुगाड़ होता है जी हाँ तो किस तरह होता है सबसे पहले हम बताना चाहेंगे कि हरा पर्दा क्रोमा में बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं आप फोटोग्राफर के पास गए होंगे बैकग्राउंड चेंज कर देते हैं वो ऐसा लगता है कि आप गार्डन में खड़े हैं किचन में खड़े हैं ड्राइंग रूम में खड़े हैं तो सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं क्रोमा यस चलिए ये सलमान खान साहब हरे पर्दे में से शूट हुआ है धोनी फिल्म देखी होगी आपने ग्राफिक्स से फेस बदल दिया जाता है ये देखिए कंप्यूटर में बहुत आजकल ये शाहरुख खान जी दौड़ रहे हैं साथ में ट्रेन का वीडियो उसमें चिपका दिया है बिना फेविकोल के अब बेस सर्किट ये देखिए अब ये देखिए ये आसमान में नहीं तो ये तो क्रोमा में है खिड़की में से कूदते हुए ये सब ग्राफिक्स है क्रोमा का कमाल है भक्तों दोस्तों साथियों ये एयरपोर्ट नहीं क्रोमा से बना है ग्राफिक्स से बना है शाहरुख खान जी का ये मन्नत मामला फिल्म का नाम दंगल जो हरियाणा में नहीं ये बिल्डिंग है किस तरह से उसको बनाया गया है बिना ईंट के फिल्म का नाम रईस है लो साहब हमने उसको हरियाणा में नहीं राजस्थान पहुंचा दिया बजरंगी भाईजान का ये सीन अरे वाह फिल्म अवार्ड नाइट भी है ये लड़का चीता से कैसे लड़ेगा सब ग्राफिक्स का क्रोमा का ही तो कमाल है हॉलीवुड हुआ या बॉलीवुड हुआ सारी फिल्में ऐसे ही बनती हैं क्रोमा के माध्यम से रोहित शेट्टी साहब की कई फिल्में जो कि हमेशा वाह
अरे तालियां तो बजाइए। भाई ये बॉलीवुड पार्क है, तो ये जो नॉलेज है मिली आपको। अच्छा ये है, ओ माय गॉड, ऐसी फिल्में तो अपने घर बना सकते हैं। बना सकते हैं ना? यस। लेकिन देखेंगे कौन? पड़ोसी देखेंगे आप। हाँ, आज ये आगे ऐसे ही होगा जब लोग फिल्में जब सब जानने लगेंगे। अच्छा तो मेरी फिल्म देख, मैं तेरी फिल्म देखूं, आपस में एक दूसरे की फिल्म देखेंगे। लेकिन हाँ, ये फिल्में स्पेशल फिल्में रहेंगी जो आपस में फिल्म बनाएंगे, उसके बाद कहेंगे चलो अब हमने आपस में एक दूसरे की फिल्म देख ली है, अब थिएटर में जाके बॉलीवुड की फिल्में देखते हैं। जी हाँ, तो आइए आगे बढ़ते हैं। अब जैसे ही मान लो डबिंग होती है, डबिंग दोबारा की जाती है। पुरानी जो जब शूटिंग करी, शूटिंग को सीडी और कैसेट को चलाया, और जो उसमें आवाज की जो डिस्टरबेंस होती है उसको म्यूट कर दिया जाता है। उसके बाद डबिंग की जाती है। हीरो हीरोइन की आवाजों को आवाज डब करना डब कहते हैं। देखिए साथ में जो हीरो ने अगर मान लो मोटरसाइकिल स्टार्ट करी, से मेरा मैं चलता हूं, गाड़ी लेके चला गया, तो गाड़ी की जो आवाज जो डब होती है, रिकॉर्ड होती है, या मान लो तूफान चल रहा है, सुनो सुनो राज, तूफान हो रहा है, घोड़ा चल नो, तेरी पसंद की इज्जत का सवाल है। तो ये घोड़े की आवाज है, तूफान की आवाज है। या आपने फिल्म में देखा गाय, ओ कान्हा, तो ये सब यही रिकॉर्ड होता है। हम पक्षी के पीछे, चिड़िया के पीछे ऐसा बोलो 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 बोलो, माइक लेकर घूम नहीं सकते, लेकिन सब जुगाड़ करना पड़ता है। बारिश हुई, भगवान बारिश करता, हमारी फिल्म अटकी पड़ी है, पिछली बार बारिश नहीं करी, आपने थोड़ी सी करी, जब आपने बारिश करी थी ना, हमने माइक बाहर निकाला, माइक में पानी घुस गया। तो भगवान ने कहा पुत्र जुगाड़ करो। जी हाँ, तो जुगाड़ किया। अच्छा ना, भगवान ढाबा में ना तो वो बिजली चमकानी है, आप जरा मौसम विभाग वालों से कहो कि वो जरा बिजली चमकाना है। उन्होंने कहा जुगाड़ करो, तो हमने जुगाड़ किया। जब फिर पहली फिल्म बनी, तो आइए जुगाड़ कैसे बना। जी हाँ, देखिए आप फोटो खींच सकते हो, आप फोटो खींच सकते हो, वीडियो बना सकते हो। आपने देखा शोले फिल्म में, चल धन्नो तेरी पसंद की इज्जत का सवाल है, तो घोड़े कैसे दौड़ेंगे। हाँ, तो ऐसे होता है। तो आइए होली के इस डॉक्यूमेंट्री को अब जब देखोगे तो आपको बाकी की बातें समझ में आएंगी जरूर। ये है फॉल स्टार हॉलीवुड के घोड़ा दौड़नी। You know, it can come rolling in, or it can just be big. नशा मेरा, नशा मेरा, नशा मेरा। हाँ, जोरदार लगा, लेकिन थप्पड़ का जुगाड़ देखिए, थप्पड़ कैसे लगेगा। कहाँ चप्पल कहाँ चाटा, कहाँ चप्पल कहाँ चाटा, चैप और चप्पल, चैप और चाटा। ये है चांटे का साउंड।
क्या कहा? ये सांप के देखने का, ये प्राचीन काल का दरवाजा खुल रहा है। अपना लाइफ फुल सांप सीढ़ी का बोर्ड है। अब इस अध्याय में आते हैं संगीत का अध्याय। कहते हैं जब भी कोई फिल्म होती है, फिल्म की जो धड़कन होती है उसका होता है संगीत। कोई गाना जब हिट होता है तो फिल्म भी फॉर्म में आती है, पहचान में आती है। तो पहले के.एल. सेंगर साहब गाते थे, दिल जलता है तो जलने दे, आंसू न बहा पर याद न कर, दिल जलता है तो जलने दे। हेमंत कुमार आगे, बेकरार करके हमें यूं न जाइए, अब तो हमारी कसम ताली बजाइए। बेकरार करके हमें यूं न जाइए, अब को हमारी कसम नींद आइए। किशोर जी आगे, हाय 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 एक चतुर नार बन होशियार, और बांगड़ू शुरू हो जाओ। मुकेश जी आगे, कहीं करती होगी वो मेरा इंतजार। तो आइए अब मैं वहां से थोड़ा डेमो पेश करूंगा। सर आज